Hello everyone, welcome to TQ Grid Classes, an initiative by TQ Faculties. My name is Sneet Bhatnagar. I have completed my M.Tech from IIIT Gwalior in Digital Communication. I have qualified GATE exam 6 times. At present, I am working as an assistant professor at SETA Vidisha, Madhya Pradesh. I have more than 4 years teaching experience. So this is the fourth lecture of lecture series of random variable and random process. In yesterday's lecture, we have discussed so many questions based on PDF probability density function and PMF probability mass function. And we have stopped at this question. Now we will discuss this question in this lecture. Okay, so we will discuss this question. So जैसा कि आपको दे रखा है कि इट इज अ कंसीडर रैंडम वेरिएबल एक्स वेयर पीडीएफ इज डिफाइंड एज दिस इज द पीडीएफ ऑफ रैंडम वेरिएबल एक्स. आपके एक्स रैंडम वेरिएबल का ये पीडीएफ है. ओके, सो इट्स बेटर देन हम इसको प्लॉट करें. सो नाउ वी आर गोइंग टू प्लॉट दिस. सो दिस एक्स दिस इज कैपिटल स्मॉल एक्स ऑफ एक्स. ओके, so now the meaning of this okay मैं इस फंक्शन को थोड़ा स्प्लिट कर लेता हूं. तो फॉर के ब्रैकेट में फॉर वैल्यू एक्स माइनस फोर टू जीरो दैट बिकम्स एक्स प्लस एक्स फोर प्लस एक्स एंड फॉर एक्स वैल्यू जीरो टू लेस देन फोर दैट फंक्शन बिकम स्मॉल के फोर माइनस एक्स एंड जीरो अदरवाइज जीरो अदरवाइज. ओके, सो द इसका जो कर्व बनेगा, सो एट एक्स इक्वल टू जीरो यू कैन यूज बोथ वैल्यूज आइदर दिस और दिस. सो ओके, फॉर एक्स इक्वल टू जीरो हियर द जीरो वैल्यू एक्स इक्वल टू जीरो यू कैन पुट हियर, तो देन यू विल गेट फोर के फोर स्मॉल के. देन फॉर एक्स इक्वल टू माइनस फोर हियर माइनस फोर so you can use this function. so put x equal to minus 4 so it becomes 0 and I put x equal to 4 then you have to use this function. so x equal to 4 it means it also become 0 and this it's become a straight line. so it's like a triangle. it's like a triangle. Like a triangle. Okay, so now we have to find the value of k. we have to find the value of k. so आपको पता है जैसे जो properties पढ़ी थी हमने सबसे पहले property की x fx हमेशा positive होना चाहिए. it should be always positive. second the area and the curve it means the integration from entire range of x and the value it's equal to 1. तो area and the curve कितना होना चाहिए आपका 1 होना चाहिए. it is a piecewise continuous random variable. And this is also probability. Then, if you want to find the probability from one random value to another random value under this inequality, so you can integrate the PDF into the this range. Okay, so we have to use this property. Sorry, not this. We have to use this property. Okay, so you know आपको जैसा पता है कि integration minus infinite to plus infinite minus infinite to plus infinite small f of x dx is equal to 1. that's why what we have to do, we have to calculate the area of this PDF. this triangle का area क्या होगा?
वो का 1/2, इसका बेस बेस कितना का 4, माइनस 4 टू 4 इट मींस इट इज 8 इनटू हाइट, हाइट कितनी है सी 4 के, दैट इज 4 के एट इज इक्वल टू 1, दैट इज इक्वल टू 1. सो ओके देन यू कैन कैंसिल 4, दैट्स वाई के इक्वल टू व्हाट इज 16. तो के की वैल्यू कितनी आ गई आपकी, 16 आ गई. तो यू हैव गेट द वैल्यू ऑफ के 16. तो के इक्वल टू व्हाट इज 1/16. ओके यू हैव गेट द वैल्यू ऑफ के इक्वल टू 16. नाउ वी मूव फर्दर द पार्ट बी. इन दिस इन पार्ट बी के इक्वल टू 1/16. इन पार्ट बी यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ पी, वैल्यू ऑफ प्रोबेबिलिटी वी व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू 0, व्हेन एक्स इज ग्रेटर देन इक्वल टू 0. सो आई एम गेटिंग अगेन प्लॉटिंग द पीडीएफ. The value of this 4k equal to 4 into 1/16. Equal to 1/4. Okay, but this value is 1/4. The value is 1/4. Okay, so you have to find the value of x with that is greater than equal to 0. So you have to find the value of p when x is greater than equal to 0. It means you have to find the value of area under this portion, in this portion. So for p, x greater than equal to 0, it is equal to integration 0 to infinite, 0 to infinite f of x dx, or you can say okay. तो आप क्या करेंगे, आपको इसका शेडी रीजन का आपको एरिया निकालना है. तो ये भी क्या आपका एक तरह का ट्राइंगल है, ये भी एक तरह का ट्राइंगल है, और दूसरा ये इंटीग्रेशन क्या होता है आपका एरिया. तो दैट्स व्हाई आपको इस ट्राइंगल शेडेड एरिया का, आपको जो शेडेड ट्राइंगल है इसका आपको एरिया निकालना है. तो इसका एरिया क्या होगा आपका 1/2 इंटू बेस, बेस कितना आपका 0 टू 4 इट मींस 4, इंटू हाइट कितनी इसकी 1/4, दैट इज 1/4. सो इट्स इक्वल टू 1/2, इट्स इक्वल टू 1/2. तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई आपकी, हाफ आ गई. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस फॉर दिस क्वेश्चन पी एक्स लेस देन इक्वल टू 5, दैट इज इक्वल टू, you have to find, it means 5 is here, so less than 5, it means aapko complete this area, up to complete this area isko find karna hai, complete aapko yahan se tak find karna hai aapko. So and the value of after minus 4, before minus 4 is 0, that's why you have to integrate up to 4, minus 4 to 4 f of x dx इक्वल टू, आपको फाइंड करना, इट मीन इट इज ये क्या आपका, आपका एरिया इंटर कर्व है. तो एरिया आपका, तो यहाँ तो वैल्यू 0 है, यहाँ कुछ वैल्यू है आपकी इस सीजन में, इस सीजन में कुछ ना सर्टेन वैल्यू है आपकी. ओके सो इट इज ऑल्सो क्या, ये भी क्या एक तरह का आपका, आपका ट्राइंगल का एरिया. ट्राइंगल का एरिया क्या होता है, 1/2, बेस कितना आपका 8, एंड हाइट कितनी है आपकी 1/4. So it's 4 and it gets cancelled by this, so it is equal to 1. So इसका ये इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, 1 आ रही है. और आप ऐसे भी देख सकते हैं कि अगर आपने आपका इंटीग्रेशन कंप्लीट पीडीएफ को कवर कर रहा है, इट मीन उसका उस पीडीएफ का जो इंटीग्रेशन उस रेंज के अंदर 1 ही आएगा. अगर आपकी कोई रेंज, आप किसी रेंज में इंटीग्रेशन कर रहे हैं, वो रेंज कंप्लीट आपकी पीडीएफ को कवर कर रही है, तो उसका उसकी वैल्यू कितनी आएगी आपकी, हमेशा 1 आएगी. ओके नाउ क्वेश्चन नंबर डी, पार्ट डी.
you have to find the value of probability of x less than equal to minus 6. So let's say minus 6 is here, minus 6 is here, and you have to find the area below this region. So you know very well there is, so you have to integrate from minus infinite to minus 6 f of x dx. Okay, the value of this region is 0, that's why this answer is 0. Okay. The question, party, you have to find the probability of you have to find the probability of mod x, that is given 0. You can say that either, you can say iska matlab kya hai p, iska matlab ye ki mod x ki value given 0, intersection mod x ki value less than 0, mod x ki value less than 0. So it will contain this region also, all value of all positive value of x, also all negative value of x. That's why I complete entire region. Entire region ka matlab kya hoga, aapka puri range minus infinite to plus infinite f of x of dx is area under entire the range. So value of this, so you know very well the area and area of PDF into the entire region, the this value is equal to 1. So value of this part is 1 for the f. You have to find the for x x greater than equal to 4. It means here value after this plus 4. So it means that p probability of x greater than equal to 4, that is equal to integration 4 to infinite f of x dx, that value is 0, because no PDF, the value aapki jo PDF ki value hai wo after plus 4 0 hai yahan par, aise below minus 4 value 0, it means the value of this integration is also 0. So f kitna aa jayega aapka, ye bhi 0 aa jayega aapka. Then moves towards g. So g, it means probability of p for x greater than equal to 3, or you can say it is equal to up to 3 to infinite f to small f up to x df. Okay, so we need to find the integration from this region, this shaded region. Okay, for this shaded region, either you can solve by the help of taking up this line equation nikalna. First you find the value of this equation, then integrate from here to here. But the simple way is that first you can calculate by the area of triangle, because area of this region is equal to area of this triangle. Okay, so first if you get the value of this point, it means this is the height. Agar height pata lag jaye to aap area easily find kar sakte hain. So you know very well the function is for the positive value of x, the function is like k 4 minus x. So if you put here 3, so k 4 minus 3 is equal to k, it means k, the value of k equal to 1 by 16, so that is 1 by 16. So area under curve is 1 by 2, base is from 3 to 4, that is 1, and the height is 1 by 16. So the value of this integration is 1 upon 32. The value of this is 1 upon 32. Then for part i, p mod x is less than equal to 2. So you can draw like that, you can so it's like that, random variable x which is equal to minus
2 to 2. -2 to 2, it means here it is -2 and here it is +2. -2 to 2. It means you have to find the area of this shaded region. This shaded region. Okay. आपको इस शेडेड रीजन का एरिया फाइंड करना पड़ेगा. तो इट इज लाइक दैट इंटीग्रेशन -2 to 2 f(x) dx. तो ये शेडेड रीजन क्या है, इसमें ये इतना हिस्सा तो आपका क्या है, इतना पोर्शन तो आपका ट्रायंगल है सच, एंड इस सच ये आपका रेक्टेंगल है. तो इस केस में तो आप ओके फर्स्ट अगर आपको ये वैल्यू पता लग जाए इस पॉइंट पे, इसमें अब जो वैल्यू -2 पे हुई या पी किस पे +2 पे, तो आप +2 वाली वैल्यू फाइंड कर ले. तो इस फंक्शन के अकॉर्डिंग तो स्मॉल के 4 - x = सो के इज 1/16 एंड 4 - x = 2 दैट इज इक्वल टू 4 - 2 = 2 एंड देन इट इज इक्वल टू 1/8. सो दिस वैल्यू इज 1/8, दिस 1/8 एंड दिस आल्सो 1/8. तो area of is this blue shaded region is equal to, first you find the area of triangle rectangle. So length into width, length what is the value, length -2 to 2 it is +4 and height is 1/8. Height is 1/8 plus area of this triangle, area of this triangle. So 1/2, base is equal to 4 and height, that is 1/4 and 1/8, that is equal to 1/4. Nay, 1/8. After solving this, you will get 3/4. The value of this is equal to 3/4. Okay, so we have completed all the this huge question. So by the help of this question, the all concept of PDF now aapke clear ho gaye honge. So now we move to next topic, that is CDF, cumulative distribution function, CDF. The CDF the properties of CDF same like the properties of CDF of continuous random variable is same like the properties of CDF of discrete random variable. Then most important property of CDF is like that the PDF in the continuous random variable, the PDF is equal to derivative of CDF. PDF is derivative of CDF. And another important property is that in continuous random variable at a particular point the probability is equal to zero. At a particular random value in continuous random variable, at that point the probability value is zero. Okay, so this question was asked in 2008, GATE EC 2008. You know, you can see here the CDF f of x equal to p, the EAP definition hoti hai CDF ki, and is equal to integration -∞ up to x f of x dx. वेरिएबल है आपका यहाँ पर, तो कोई इससे फर्क नहीं पड़ता कुछ, ये वेरिएबल कुछ भी हो सकता है, x होता है, जाई कुछ भी ले रहे हैं, t ले लें. तो CDF जो होता है आपका वो इंटीग्रेशन होता है किसका, PDF का. सो ये जो आपका कर्व इन दिस क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, आपको तो PDF the probability density function आपको यहाँ पे PDF दे रखा है, ये आपको PDF वैल्यू दे रखी है of a random variable x as shown in figure, जैसा कि आपको figure में दे रखा है. the corresponding cumulative distributive function has form, the corresponding cumulative distributive function has form. तो आपको इसमें से इस PDF का correct corresponding आपको CDF find करना है, CDF find करना है. तो आपने देखा कि कैपिटल एफ ऑफ स्मॉल एक्स सी डी, जिसको बोलते हैं CDF, ये जो होता है आपका इंटीग्रेशन -∞ टू एक्स
स्मॉल एफ ऑफ, अब यहाँ पे टी ले लेता हूँ मैं एंड डी टी, यहाँ की ये लिमिट है अपने एक्स की, तो यहाँ पे इसको वेरिएबल हमने ये ले लिया। ओके तो ये इंटीग्रेशन होता है। तो आप जैसे कि यहां देखिए, दूसरा चीज एक प्रॉपर्टी और होती है इसकी कि ओके, तो आपको इंटीग्रेशन करना है। सो एक चीज देखिए, यहां पर ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, या ये भी क्या आपकी लाइन की इक्वेशन है। सो जब लाइन की इक्वेशन का आप इंटीग्रेशन करेंगे लाइन का, तो आपको क्या मिलेगा, आपको नॉन लिनियर या एक तरह से पैराबोला मिलेगी, पैराबोला टाइप स्ट्रक्चर मिलेगी आपको, लाइक दैट नॉन लीनियर। और ये जो आपको दे रखा है, ये कैपिटल एफ ऑफ एक्स की, कैपिटल एफ ऑफ एक्स मतलब सीडीएफ की प्लॉट दे रखा है। तो आप एक चीज देख सकते हैं, आपकी दो तरफ इस पूरी रीजन में स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, एक पैराबोला या फिर नॉन लीनियर लाइन होगी। इट मीन्स ये ऑप्शन आपका कट हट गया, दिस दिस ऑप्शन इज विल बी नलीफाई, ये ऑप्शन हट गया। अब बच्चे आपके पास कितने ए सी एंड डी, बच्चे कौन सा ऑप्शन आपके पास, ए सी, दिस ऑप्शन आपका, ये ऑप्शन चला गया, ये ओके सीडीएफ इज नॉन डिक्रीजिंग फंक्शन मोनोटोनिकली, नॉन डिक्रीजिंग फंक्शन। सीजो जो होता है आपका मोनोटोनिकली नॉन डिक्रीजिंग फंक्शन होता है, इट मीन्स ये हमेशा बढ़ेगा, ये हमेशा इंक्रीज करेगा, एंड फाइनली फाइनली आपका एफ ऑफ एक्स एट इनफाइनिट इज इक्वल टू वन, इसकी वैल्यू कहाँ पे सेट होगी, इसकी एफ ऑफ इनफाइनिट पे इसकी वैल्यू वन पे सेट होगी। तो आप देख सकते हैं कि आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ जो सीजो दे रखा है उसकी वैल्यू क्या हो रही है, यहाँ तो इंक्रीज हो रही है, यहाँ पर इक्वेशन इंक्रीज हो रही है, प्लस दूसरा ये लाइन की इक्वेशन दे रखी है, तो ये पैराबोला होना चाहिए, तो ये तो वैसे ही नहीं है। दूसरा इसकी वैल्यू यहाँ पर नेगेटिव है, सीजीएफ का भी नेगेटिव होता है, इस ऑलवेज एफ ऑफ एक्स इस ऑलवेज ग्रेटर इक्वल टू जीरो, तो ये भी कंसर्न आपका नलीफाई हो जाएगा, तो बी एंड सी आपका हट गया। अब रह गया आपका ए एंड सी, द शेप ऑफ ऑप्शन ए एंड इज ऑल्सो इन ऑल्सो नॉन लीनियर एंड सम अमाउंट ऑफ पैराबोला, यू कैन से पैराबोला टाइप है। सो एज यू सी हेयर द वैल्यू इन द ऑप्शन ए, द वैल्यू इज सेटल एट वन एंड इट विल आफ्टर वैल्यू रेंडर वैल्यू वन लाइक टू, द वैल्यू इज सेटल एट टू, बट हेयर इट्स वैल्यू इज इंक्रीजिंग फ्रॉम वन, सो एफ ऑफ एक्स इज नेवर एक्सीड द वैल्यू यूनिटी, एक से ज्यादा कभी नहीं जाएगा, नहीं लेकिन ये तो एक से आगे निकल गया, इट मीन ये ऑप्शन खत्म हो गया आपका, इट मीन्स द करेक्ट ऑप्शन इज ए, सो इस ऑप्शन इज ए। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड इन 2001, आपको पीडीएफ दिया हुआ है ऑफ गॉसियन रैंडम वेरिएबल, गॉसियन रैंडम वेरिएबल ही हम आगे डिस्कस करेंगे आगे आने वाली क्लासों में, दैट इज एक्स एंड पी ऑफ एक्स इक्वल टू समथिंग, कुछ वैल्यू दे रखी है आपको, ये द प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट एक्स एट एक्स इक्वल टू फोर, एट एक्स इक्वल टू फोर पे आपको पीडीएफ की वैल्यू फाइंड करनी है, पीडीएफ फाइंड करना है। सो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे इस ये प्रॉपर्टी बताई थी आपको कि किसी भी एक पर्टिकुलर वैल्यू पे, रेंडम वैल्यू पे आपकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो होगी, किसमें, कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल में। गॉसियन रैंडम वेरिएबल जो आपका ये गॉसियन ये कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल सीआरवी का पार्ट है, ठीक है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे, वी विल डिस्कस लेटर। सो एट प्रोबेबिलिटी एट एक्स इक्वल फोर इक्वल एट एक्स इक्वल टू फोर और प्रोबेबिलिटी एनी वैल्यू एक्स इक्वल टू एक्स जीरो किसी भी वैल्यू पे, इट्स ऑलवेज जीरो, दैट्स व्हाई इस आंसर इज सी। ओके नाउ मूव, वी हैव नाउ वी मूव टुवर्ड्स द स्टैटिस्टिकल एवरेजेस, वी मूव टुवर्ड्स स्टैटिस्टिकल एवरेज। ओके द फर्स्ट पॉइंट इज एक्सपेक्टेशन, देखिए कोई भी एनी रैंडम वेरिएबल द एक्सपेक्टेशन और मीन, इट्स आल्सो कॉल्ड मीन,
means average. This average is denoted by e of x. इसको e of x से represent करते हैं या फिर mu of x से represent करते हैं. Okay, that is equal to summation xi pxi, or you can say integration x f of x. It means जो random value है उसके साथ आपने उसका pm लिख दिया, अगर discrete random variable है. अगर continuous random variable है तो आपने random value के साथ उसका आपने pdf लिख दिया. Okay, आपने उसका क्या कर दिया, pdf लिख दिया. तो किसी भी रैंडम जो वेरिएबल है उसका एक्सपेक्टेशन या उसका मीन या उसके एवरेज निकालनी है तो आपको इस फॉर्मूले का, अगर डिस्क्रीट हो तो ये दिस वन, और रैंडम वेरिएबल कंफ्यूज है तो आपका इसका यूज करना पड़ेगा. चलिए इस पे क्वेश्चन करते हैं. ये प्रॉपर्टीज हम आगे पढ़ेंगे, ये प्रॉपर्टीज वी विल डिस्कस लेटर आफ्टर टेकिंग द क्वेश्चन. ओके, सो ऑल दिस प्रॉपर्टी वी विल डिस्कस एज वी मूव, एज जैसे कि हम क्वेश्चन लेते जाएंगे वैसे हम इसको आगे यूज करते जाएंगे. Okay, this question is asked in GATE 2019. This question was asked in GATE 2019. Okay, so आपको जो दे रखा है expectation of 2x plus y equal to 0 and expectation of x plus 2y. इक्वल टू 33 ये दे रखा है आपको, और आपसे क्या पूछ रहा है. अब जैसे x एक्सपेक्टेशन ऑफ ex इसको मैं μx लिख रहा हूं, एंड एक्सपेक्टेशन ऑफ ey इसको मैं μy लिख रहा हूं. आई राइट दिस लाइक दैट, वी हैव टू फाइंड एक्सपेक्टेशन ऑफ x इट विल μx प्लस μy आपको फाइंड करना है. ओके, सी हियर, the expectation of c of x is equal to c of expectation x. It means constant value जो होती है वो expectation से बाहर आ जाती है. Variable तो रहता है, variable तो रहता है, ये constant value आपकी बाहर आ जाती है. C is a constant. So आप देख सकते हैं यहाँ पर. So ये आपकी equation 1 होगी और ये आपकी equation 2 होगी. Okay. From equation 1. So equation 1 आपकी क्या हो जाएगी, आपकी 2 expectation of x plus expectation of y that is equal to 0. So 2 mu of x plus mu of y equal to 0 is third equation, and from equation 2 expectation x plus 2 and expectation of y equal to 33. और म्यू ऑफ एक्स प्लस 2 म्यू ऑफ वाई इज इक्वल टू 33. अब हम इस ये की 4 इक्वेशन होगी, तो फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ, वाई थर्ड एंड फोर्थ, 2 म्यू एक्स प्लस म्यू वाई इक्वल टू 0. अब यहाँ पर 22 का मल्टीप्लाई, यहाँ पर 2 का मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, ये 2 का, तो 2 म्यू एक्स प्लस 4 म्यू वाई इक्वल टू 66. आफ्टर सब्ट्रैक्टिंग देम घटा दें आप उनको, तो ये बन जाएगा, ये कट गया आपका, तो बन गया माइनस का 3 म्यू वाई इक्वल टू माइनस 66. तो म्यू वाई इक्वल टू 22. म्यू वाई इक्वल टू 22. ओके, सो पुट म्यू वाई इक्वल टू 22 इन इक्वेशन 3 में रख दीजिए आप. तो 2 म्यू एक्स एंड म्यू वाई इक्वल टू 22 इक्वल टू 0. तो म्यू एक्स इक्वल टू आपका माइनस 11 आ गया आपका, इट्स इक्वल टू माइनस 11. So the value of mu x plus mu y equal to mu x kata minus 11, mu y kata 22, that is equal to 11. The correct option is, correct answer is 11. Okay, we have completed this question. Now, another topic is movement. Anarchic movement.
So if we take the average of or expectation as key power n, so it is called as nth moment. It is called nth moment of a random variable. So the in discrete random variable that is become it is equal to the power of random summation I equal to 1 to n random value whose power is n and its PMF P of xi. And in continuous random variable it's like integration minus infinite to plus infinite x to the power n is PDF f of x dx. अब वेरिएंस क्या होता है आपका. नाउ वेरिएंस वेरिएंस इज इक्वल टू सिग्मा एक्स स्क्वायर. यू कैन राइट हियर सिग्मा स्क्वायर और वेरिएंस ऑफ एक्स वी वी आर ऑफ एक्स. इट इज इक्वल टू सिग्मा एक्स स्क्वायर. इट इज इक्वल टू सिग्मा स्क्वायर इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स माइनस म्यू एक्स का होल स्क्वायर. एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स माइनस म्यू एक्स का होल स्क्वायर. ओके here the nth moment of moment nth moment is equal to in discrete random variable is equal to xi power n pxi and integration minus infinite to plus infinite xn and f of x dx. Okay, for n equal to 2 it's become expectation of x square. It is equal to summation xi square p of xi and integration minus infinite to plus infinite x square f of x dx. Okay, this is one thing. Now variance sigma square. It is equal to expectation of x I minus p x, sorry, x I minus mu x whole square, and it is equal to It is equal, or you can write here is a summation I 1 equal to n, 1 equal to n bracket में xi minus mu x का whole square. It is equal to bracket में x minus mu x का whole square. You can write here as minus infinite to plus infinite x minus mu x whole square. हियर इज पी एक्स आई. एकदम मिस हो गई थी यहाँ पर. पी एक्स आई आएगा यहाँ पर. यहाँ क्या आएगा आपका सी डी एफ सॉरी पी डी एफ आपका एफ ऑफ एक्स एंड डी एक्स. ये होता है, तो ये होता है आपका वेरियंस. तो अगर आप इसे यहाँ देखें, वेरियंस इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स माइनस म्यू एक्स का होल स्क्वायर. ये हो गया. आप इसको स्क्वायर खोलेंगे तो ये बनेगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस म्यू एक्स स्क्वायर माइनस का 2x म्यू एक्स. ओके, सो एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर. अब एक्स जो एक्सपेक्टेशन जो होता है वो आपके एल्जेब्रिक जो ऑपरेटर होता है, से प्लस माइनस उसमें डिवाइड उसमें डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है. तो प्लस एक्सपेक्टेशन ऑफ म्यू एक्स का होल स्क्वायर माइनस. अब देखिए ये टू कॉन्स्टेंट म्यू एक्स इज ऑल्सो कॉन्स्टेंट. टू म्यू एक्स बाहर आ जाएगा आपका, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स आ जाएगा आपका. ये एक्स है आपका. सो ये बन जाएगा एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस देखिए म्यू एक्स स्क्वायर. ये कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट का एक्सपेक्टेशन कॉन्स्टेंट ही होता है. तो ये बन गया आपका एक्स स्क्वायर माइनस का 2 म्यू एक्स. एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स इक्वल टू म्यू एक्स. तो ये देखिए ये बन जाएगा आपका म्यू एक्स क्या वो 2 म्यू एक्स स्क्वायर बन जाएगा. तो ये बन जाएगा एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस म्यू एक्स स्क्वायर. तो ये क्या हो गया आपका वैल्यू ऑफ वेरियंस हो गई. ये भी क्या हो गया आपका वैल्यू ऑफ वेरियंस हो गई. दैट्स व्हाई
जैस भाई, ये वैल्यू आपकी यहाँ से, वेरियंस ऑफ एक्स आपकी यहाँ से आई है। आई होप आपकी चीज क्लियर होगी। सो इस पे कुछ क्वेश्चन करते हैं, इस पे कुछ क्वेश्चन करते हैं। बेसिक सा क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन आपका गेट ईसी में 2009 में आया था। आपको दे रखा है डिस्क्रिमिनेंट वेरिएबल है, ए डिस्क्रिमिनेंट वेरिएबल एक्स टेक्स वैल्यू फ्रॉम 1 to 5 विद प्रोबेबिलिटी एज शोन इन टेबल। आपको इसकी प्रोबेबिलिटीज दे रखी है। दीज आर द रैंडम वैल्यूज, आर वैल्यूज, एंड दीज आर द कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटीज, कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटीज। ओके, स्टूडेंट कैलकुलेट मीन ऑफ एक्स एस 3.5। इट मीन्स एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स ये कितना दे रखा है, वो 3.5 दे रखा है। एंड द टीचर कैलकुलेट्स द वेरियंस ऑफ एक्स, इट मीन्स सिग्मा ऑफ एक्स स्क्वायर दैट इज एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस म्यू एक्स का होल स्क्वायर, इट इज इक्वल टू 1.5। ये टीचर ने कैलकुलेट किया। ओके, सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू, चारों में से कौन सा ट्रू है। सो बोथ टीचर, बोथ स्टूडेंट्स एंड टीचर आर राइट, बोथ स्टूडेंट्स एंड टीचर आर रॉन्ग। द स्टूडेंट इज रॉन्ग, द टीचर इज राइट, द स्टूडेंट इज राइट एंड द बट द टीचर इज रॉन्ग। सो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको एक तरह से कैलकुलेशन करनी है, आपको इन वैल्यूज को चेक करना है, ये जो ऑब्जर्वेशन थी इनको चेक करना है। सो फर्स्ट, ओके, सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं हम, इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं। तो सबसे पहले मीन निकालते हैं। मीन मीन इज इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स इक्वल टू, एंड दिस इज डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। तो यू कैन सी हेयर द, यू कैन सी हेयर देख सकते हैं आप इस फॉर्मूले में। ये देखिए, ये फॉर्मूला है इसका, ये फॉर्मूला है एक्स आई समेशन एक्स आई एंड पी एक्स आई। सो इट इज इक्वल टू समेशन आई इक्वल टू, कहां से कहां तक है, 1 to 5 एक्स आई पी एक्स आई। ओके, दैट इज इक्वल टू ब्रैकेट में, तो एक्स आई कितना है, फर्स्ट इंटर वैल्यू कितनी है आपकी 1, एंड रिगार्डिंग प्रोबेबिलिटी कितनी, 0.1। तो दैट इज इक्वल टू 1 into 0.1, देन प्लस नेक्स्ट रैंडम वैल्यू 0.,  नेक्स्ट रैंडम वैल्यू 2 एंड इस प्रोबेबिलिटी 0.2, तो दैट इज 2 × 0.2, देन 3 × 0.4 प्लस 4 × 0.2 एंड देन 5 × 0.1। ठीक है, आफ्टर सॉल्विंग दिस, इसको सॉल्व करने के बाद यू विल गेट मीन इक्वल टू 3। मीन कितना आ रहा है आपका, 3 आ रहा है, लेकिन यहाँ कितना बताया गया, मीन 3.5 बताया गया। मीन कितना बताया गया, 3.5। तो टी स्टूडेंट्स रॉन्ग हो गया, स्टूडेंट की जो कैलकुलेशन ऑब्जर्वेशन थी वो रॉन्ग हो गई। ठीक है, स्टूडेंट रॉन्ग हो गया आपका, स्टूडेंट रॉन्ग हो गया। ओके, देन वी हैव टू फाइंड द वेरियंस। बिफोर फाइंडिंग द वेरियंस, वेरियंस ये वेरियंस है आपका, ये फाइंड करने आप पहले आपको एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर निकालना है, मतलब आपको सेकंड मोमेंट निकालना है। ये देखिए एनथ मोमेंट, एंड अब एन इक्वल टू 2 करते हैं तो बन गया सेकंड मोमेंट। ये क्या बन गया आपका, सेकंड मोमेंट बन गया। तो आपको इसके लिए क्या निकालना पड़ेगा, एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर निकालना पड़ेगा। अब व्हाट इज द वैल्यू दैट इज इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर, दैट इज इक्वल टू समेशन आई इक्वल टू 1 to n एक्स स्क्वायर पी एक्स आई, ये होती है। सो दैट इज इक्वल टू समेशन आई इक्वल टू 1 to 5 एक्स स्क्वायर एक्स आई स्क्वायर पी एक्स आई। तो क्या बन रहा है, देखिए ये बन रहा है आपका ब्रैकेट में 1 स्क्वायर मल्टीप्लाई 0.1 प्लस 2 स्क्वायर × 0.2 प्लस ब्रैकेट में 3 स्क्वायर मल्टीप्लाई 0.4 प्लस
प्लस 4 स्क्वायर मल्टीप्लाई 0.2 प्लस 5 स्क्वायर मल्टीप्लाई 0.1 ब्रैकेट खत्म। आफ्टर सॉल्विंग दिस यू विल गेट इस एक्सपेक्टेशन एक्स स्क्वायर इक्वल टू 10.2। सो वेयर इन सिग्मा ऑफ एक्स स्क्वायर इक्वल टू एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस म्यू एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 10.2 एंड माइनस मीन कितना है आपका 3 आया है 3 का स्क्वायर एंड आफ्टर सॉल्विंग दिस यू विल गेट 1.2 बट द स्टूडेंट टीचर फाइंड्स द वेरियंस दैट इज इक्वल टू ऑब्जर्व द वेरियंस एज 1.5 तो हियर टीचर इज ऑल्सो रॉन्ग टीचर इज ऑल्सो रॉन्ग सो दैट्स व्हाई द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी ओके ओके दिस इज ऑल्सो क्वेश्चन दैट इज दैट वॉज आस्क इन 1987 सो दिस क्वेश्चन वी विल डिस्कस इन टुमारो क्लास आफ्टर टेकिंग इस क्वेश्चन को नेक्स्ट क्लास में लेंगे ठीक है तो इसमें वेरियंस के भी काफी वेरियंस का किसी कॉन्स्टेंट का मल्टीप्लाई करते हैं तो उससे क्या चेंज आए किस तरह वैल्यू बदलेगी तो उसको हम देखेंगे सो आज की क्लास को हम यही स्टॉप करते हैं थैंक यू।